देखिए इस तरीके से यहाँ पे पूरा सर्विस हो रहा है। अभी हम लोग इसको बाहर में अभी खोले हुए हैं, इसका ऊपर वाला देख सकते हैं। का ब्लोअर भी पूरा गंदा था, आप लोग देखिए। मार मार ना, 2 मिनट के अब कामे है। अभी गंदा पूरा हाइये है। गंदा का रही है, से पानी ना निकला ब्लोवर में चल जाता है, जान ली है तू। तो पानी निकली कैसे? आगे में निकलेगा पानी। हाँ अरे चल ठीक।